Alright, so hey guys, what everybody, so Firoz Khan back again with a new vlog baby. Alright, so guys, अभी इधर आया हूँ, लोकेशन कुछ अलग देख रहा हूँ गाइज. ये बहुत अलग लोकेशन है. उधर का जगह और इधर का प्लेस बहुत अलग है. I mean, अगर देखने को मिलेगा गाइज तुम सबको, तो उधर का प्लेस इधर के लोकेशन से बहुत अलग है. जिस तरह से मैंने पिछली वीडियो में तुम्हें बोला था कि इसका लोकेशन और उधर का लोकेशन बहुत अलग है, तो मैं सोचा था कि मैं जाऊंगा. मैं पिछली वीडियो में जो बनाया था मैंने तुम्हें बताया कि मैं जाऊंगा इस प्लेस पर. तो फाइनली गाइज मैं इस प्लेस पर आ गया और देखो क्या होता है क्या नहीं. هلا اجا الزعيم العظيم على I want you and only you. I got nothing left to lose. So I'll keep waiting for you. It's the only thing that I can do to keep my composure. I need you closer. I want you and only you. Keep waiting for you. It's the only thing that I can do to keep my composure. Oh, I need you closer. I want you and only I want you and only पिछली वीडियो में तुमको बोला था कि मैं आऊँगा इस प्लेस पर. मैंने ये भी टास्क कंप्लीट कर दिया गाइस. तो देखो गाइस क्या व्यू है, क्या बॉम्ब सीन है डूड, बहुत अलग. मुझे तो सबसे अच्छा उस प्लेस का लग रहा है ब्रो. वो उधर का जो माउंटेन एरिया है गाइस बहुत अलग है, बहुत घना है. आई मीन बहुत घना जंगल भी है. तो हम उधर से जा नहीं पाएंगे गाइस, क्योंकि इधर से कोई प्लेस नहीं है जाने को ऊपर. जो था मैंने तुम्हें सब कुछ एक्सप्लोर किया, दिखाया, और गाइस बहुत मज़ा आया. आई होप यू गाइस एंजॉय दिस वीडियो. मैं सब्सक्राइब टू चैनल. सी यू गाइस नेक्स्ट वीडियो में. स्टे सेक्सी बेबी. तो गाइस ऐसे ऐसे और भी मैं ब्लॉग लेकर के आऊँगा, थोड़ा वेट करो. बहुत बहुत